तो भाई इस शॉप पे हो रहा है बजट गेमिंग पीसी बिल्ड। तो भाई से पूछते हैं कौन से पार्ट्स यूज़ किए हैं एंड कितने का बिल्ड है। अभी इसमें प्रोसेसर यूज़ हुआ है Ryzen 5 5600X प्रोसेसर है, 6 कोर 12 थ्रेड का प्रोसेसर है, MSI का B550 मदरबोर्ड है 4 रैम स्लॉट के साथ, 8x2 3200 मेगाहर्ट्ज़ की 8 डेटा XPG की रैम स्टिक है, 512 GB की NVMe SSD है 8 डेटा XPG की, RTX 2060 कलरफुल का ग्राफिक कार्ड है 8 GB VRAM के साथ, 550 वाट का 80 प्लस ब्रॉन्ज कूलर मास्टर का पावर सप्लाई है। ये कंप्लीट पीसी के साथ आपको RGB कीबोर्ड माउस कॉम्बो फ्री आएगा और इसमें एंटेक का 3 फैन RGB कैबिनेट है। ये कंप्लीट पीसी आपको जाएगा 52,000 का।